हेलो दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये बाइक में हमारा सेल्फ तो काम कर रहा है, मगर सेल्फ जब हम प्रेस कर रहे हैं तो इसमें बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रहा है। बहुत ही ज़्यादा साउंड आने के बाद में जो ग्राहक हैं बहुत ही इरिटेट हो रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बताऊंगा कि बाइक में जो प्रॉब्लम हुआ है मैं सबसे पहले आपको दिखाऊंगा कि बाइक में क्या प्रॉब्लम हुआ है। उसके बाद में मैं बताऊँगा कि इसको बिना सेल्फ खोले, बिना सेल्फ मोटर खोले इसको किस तरह से सही करेंगे। अगर सेल्फ को बाहर निकालेंगे तो बाहर निकालने के लिए इधर से जो मैग्नेट है, मैग्नेट से यहाँ से मैग्नेट ओपन करके इसमें सेल्फ का चैन रहता है, सेल्फ का चैन निकालेंगे। जब जाकर ये हमारा सेल्फ बाहर निकलेगा तो बिना सेल्फ निकाले हुए इसको किस तरह से ठीक करेंगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखा दूं कि बाइक में प्रॉब्लम हमारा क्या हुआ। देखिए, चाबी ऑन करने के बाद में जब इसका सेल्फ प्रेस करें, देखिए सेल्फ प्रेस करने के बाद में इसमें से साउंड आ रहा है, तो इसको किस तरह से सही करेंगे। ये दोस्तों, सेल्फ को पूरा बाहर नहीं निकालेंगे, बस यहाँ से इसका जो स्क्रू दिया है इसको बाहर निकाल करके और इसमें देखेंगे कि प्रॉब्लम क्या हुआ है। इसमें वायरिंग टूटा है या क्या हुआ है, मगर इसमें वायरिंग नहीं टूटा है, डस्ट चला जाता है जिसके कारण इसमें साउंड आने लगता है। तो इसको ओपन करेंगे, ओपन करके फिर दिखाएंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ है। इसका वायरिंग गया है, डस्ट चला गया है। ओपन करने के लिए देखिए स्क्रू दिया है, यहाँ पे 3 स्क्रू दिया है। उसके बाद में 8 का टी रिंग से इसको नट बोल्ट को बाहर निकाल सकते हैं। इसको बाहर निकाल करके फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ है। तो इसका सारा स्क्रू और देखिए इसका नट बोल्ट बाहर निकाल लिए हैं। और ध्यान दीजिएगा, जब सेल्फ का कवर निकालिएगा तो इसमें जो सेल्फ आर्मेचर आता है, जब सेल्फ आर्मेचर आता है अगर एक बार इसको खींच दीजिएगा बाहर के साइड में तो इसमें से बाहर निकल जाएगा। तो इसको इस तरह से खींचना है कि सेल्फ आर्मेचर और सेल्फ जो कार्बन लगा है वैसे ही लगा रहे, और इसको साइड से ऐसे निकालेंगे ताकि वो जो अच्छी तरह से निकल जाए और फिर आपको डबल मेहनत नहीं करना पड़े। इसको हम बाहर निकाल सकते हैं जब भी सेल्फ का कार्बन चेंज करना हो, तो उधर से मैग्नेट बिना खोले हुए शॉर्टकट तरीका से यहाँ से हम खोल करके इसको चेंज कर सकते हैं बिना मैग्नेट खोले हुए। तो इसको अच्छी तरह से हम पहले चेक करेंगे। इसमें तो हमारा सेल्फ का कार्बन नहीं कटा है, मगर इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ है देखेंगे कि वायरिंग कटा है या इसमें हमारा डस्ट चला गया है। तो इसको अच्छी तरह से निकालेंगे। कवर है उसको, जो कवर है उसको एक बैग ऐसे बाहर के साइड में नहीं खींचेंगे, नहीं तो जो इसमें सेल्फ आर्मेचर आता है। अब देखिए, जो कवर है उसको बाहर निकाल दी है और जो सेल्फ आर्मेचर है यहाँ से हाथ से उसको सेल्फ आर्मेचर को पकड़ कर रखे हैं, बाहर नहीं निकलने देंगे। देखिए ये निकल रहा है, जो हमारा एक जो कवर है ये बाहर निकल गया और सेल्फ आर्मेचर यहाँ से हम हाथ से पकड़ कर रखे थे। अब देखिए सेल्फ जो हमारा इसमें डस्ट चला गया है, देखिए डस्ट चला गया है, इससे ही हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वायरिंग का इसमें प्रॉब्लम नहीं लग रहा है, मगर हो सकता है कि वायरिंग का भी प्रॉब्लम है। मगर इसमें क्या करेंगे, कभी अगर साउंड आ रहा है सेल्फ प्रेस करने के बाद में, जब सेल्फ हमारा जब घूम रहा है, जब इसमें साउंड आ रहा है तो क्या करना है, इसका जो कचरा है जिसमें इसमें डस्ट लग गया है उसको साफ़ कर देंगे। साफ़ करने के बाद में इसको क्या करना है, पहले इसको अच्छी तरह से हम साफ़ कर लेते हैं, उसके बाद बताएंगे कि फिर इसमें क्या करना है। दोस्तों, इसमें जो डस्ट लगा था उसको क्लीन कर दिए हैं, साफ़ कर दिए हैं। उसके बाद में क्या करना है, जब भी इसको फिट कीजिएगा उसको अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो हमारा जो आर्मेचर का जो ये लोहा है इसमें हल्का सा आपको ग्रीस लगाना चाहिए। अगर ग्रीस नहीं लगाएंगे तो क्या होता है, जब भी सेल्फ प्रेस करेंगे, जब आपका सेल्फ में से लगेगा जैसे इसका वायरिंग टूट गया है या जैसे इसमें आवाज़ करेगा, तो कभी भी जब भी आप चाहे इसमें अगर साउंड आ गया है, सेल्फ प्रेस करने के बाद में साउंड आ गया है, तो क्या कीजिएगा, इसको अच्छी तरह से डस्ट को क्लीन कर लीजिएगा खोलने के बाद, और ग्रीस को थोड़ा सा यहाँ पे लगा दीजिएगा, अच्छी तरह से लगा दीजिएगा। और उसके बाद इसको फिट कीजिएगा तो ये प्रॉब्लम आपका 100% सॉल्व हो जाएगा। अगर इसके बाद में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो इसका वायरिंग चेक कर लेंगे। चलिए इसको फिट करेंगे। यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान देना है, जब शॉर्टकट तरीका से आप खोल रहे हैं तो जो ये जो सेल्फ का जो हमारा चुम्बक है इसको एक बार अगर ऐसे लगाइएगा तो इसमें टूट भी सकता है। तो इसको ध्यान से लगाना है। उधर से जैसे खोलते समय आर्मेचर को हाथ से पकड़े थे, बाहर नहीं निकल रहा था, उसी तरह से आर्मेचर को पकड़ कर रखेंगे, तब जाकर ये कवर लगाएंगे। तो ध्यान से इसको निकालना है और ध्यान से जो कवर है इसको लगाना है। देखिए इसको एक हाथ से ऐसे पकड़ लिए हैं और जो आर्मेचर है, जो हमारा चुम्बक है, इसको धीरे धीरे ऐसे देखिए इसमें हमारा चुम्बक पकड़ लिया। अगर छोड़ेंगे तो ये हमारा बाहर निकल जाएगा, मगर छोड़ेंगे नहीं, ऐसे धीरे धीरे करके इसको ऐसे बैठा देंगे। देखिए बैठ गया। बैठने के बाद में ये चारों तरफ से हमारा बिल्कुल बैठ गया। उसके बाद में इसका स्क्रू सारा लगा करके और नट बोल्ट लगा करके टाइट करके देखेंगे कि प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। तो जितना इसमें डस्ट था, जितना कचरा था, उसको तो बाहर निकाल दिए हैं। और आप अगर आपके बाइक में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, आपके सेल्फ में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, तो चाहे उसमें कचरा रहे या ना रहे, उसको थोड़ा सा ग्रीस जरूर लगाना है। अगर ग्रीस नहीं लगाइएगा तो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। तो इसमें तो ग्रीस लगा दिए हैं और डस्ट भी साफ कर दिए हैं। तो अब इसको चेक करेंगे कि प्रॉब्लम हमारा ये बाइक में सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। तो सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर इसके बाद भी नहीं अगर सॉल्व होता है तो इसका वायरिंग चेक करेंगे। देखिए इसका सेल्फ प्रेस कर रहे हैं, देखिए इसमें प्रॉब्लम हमारा सॉल्व नहीं हुआ। इसका सेल्फ का जो मैग्नेट है, देखिए इधर सेल्फ का मैग्नेट से इसमें प्रॉब्लम आ रहा है। यहाँ जो सेल्फ का मैग्नेट है, ये जो हमारा मैग्नेट है, इसमें से कुछ इसका नट बोल्ट खुला होगा जिसके कारण ये साउंड दे रहा है। मगर
जितना भी बाइक का अगर इसमें से साउंड आता है तो यहाँ से ग्रीस डालने के बाद में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। मगर इसमें हमारा उधर से प्रॉब्लम नहीं है, इधर से प्रॉब्लम है, तो इसको ओपन करके चेक करेंगे कि क्या हुआ है। देखिए दोस्तों, जब मैग्नेट हम ओपन किए, जब ये बाइक का मैग्नेट ओपन किए तो जो हमारा सेल्फ का ये रहता है, देखिए ये टूट गया है, ये टूट गया। यही हमारा इसमें सट रहा था और सटने की वजह से इसमें से साउंड आ रहा था। तो क्या करना पड़ेगा, इसको हमको चेंज करना पड़ेगा। अगर चेंज नहीं कीजिएगा तो प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होगा। तो इसको अगर जड़ से ख़त्म करना है तो इसको चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों, अगर आपका बाइक का सेल्फ प्रेस करने के बाद में अगर साउंड आ रहा है तो उसको आपको ऐसे ही नहीं छोड़ना है, उसको एक बार चेक करना चाहिए। अगर चेक नहीं कर रहे हैं तो क्या होगा, जो ये प्लेट है ये टूट करके कहीं फंस सकता है। उसके बाद में आपका किक भी काम नहीं करेगा और सेल्फ भी काम नहीं करेगा। तो इसको हम चेंज करेंगे, अभी हमारे पास उपलब्ध नहीं है तो इसको ऐसे ही फिट कर देंगे। अगर आपके पास ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो इसको चेंज कर दीजिए और चेंज करने के बाद में प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा।